लखनऊ में शनिवार शाम हुए बिल्डिंग हादसे में अब तक 8 लोगों की मौत हो चुकी है, वहीं 27 लोग घायल हैं। एसडीआरएफ, एनडीआरएफ के 100 से अधिक जवान 17 घंटे से रेस्क्यू ऑपरेशन में लगे हैं। स्निफर डॉग की मदद से मलबे में दबे लोगों की तलाश की जा रही है। हादसे में जान गंवाने वाले मृतक धीरू गुप्ता की परिजन जुबानगंज चौराहे पर शव रखकर प्रदर्शन कर रहे हैं। उनकी मांग है कि सरकार आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई करे और पीड़ित परिवार को मुआवजा दे। वहीं सीएम योगी आज घायलों से मिलने लोक बंधु अस्पताल जाएंगे। एसडीआरएफ की 2 और एनडीआरएफ की 4 टीमों ने पूरी रात रेस्क्यू पूरा वीडियो देखने के लिए डाउनलोड करें दैनिक भास्कर ऐप।